दोस्तों आज मैं आपको स्नोरिंग के बारे में बताऊंगा। स्नोरिंग यानी खराटे। खराटे क्या होते हैं? जब आप सोते हो तो आपकी विंड पाइप जो सांस की नली है बंद होने की टेंडेंसी में आ जाती है, तो जिससे खराटे पैदा होते हैं। आप सोचिए कि आपकी सांस की नली बंद होने की कोशिश कर रही है, इसका मतलब आपको कार्डियक अरेस्ट भी हो सकता है। कार्डियक अरेस्ट मतलब कि आपको दिल का दौरा भी पड़ सकता है, आपकी सांस भी रुक सकती है, जिसको बोलते हैं रेस्पिरेटरी अरेस्ट। सो इससे बचा जा सकता है। एक डेंटिस्ट के पास आके हम लोग एक अप्लायंस बना देते हैं जिससे आपका जबड़ा आगे को फॉरवर्ड रहता है, जिससे आपकी सांस की नली पेटेंट रहती है, जहाँ जिसको बोलते हैं कि उसमें से सांस की फ्लो प्रॉपर रहता है। इससे और एक प्रॉब्लम आ जाती है कि आप रात को नींद नहीं पूरी होती तो दिन में पूरी करने की कोशिश करते हो, तो जो और ख़तरनाक है, जो ड्राइविंग कर रहे हैं, जहाँ अपना कोई काम कर रहे हैं, तो उस समय मरीज अपनी नींद पूरी करने की कोशिश करता है। इसको नज़रअंदाज नहीं करें। आपके फैमिली मेम्बर जहाँ आपके कोई बहुत चहेते जिनको ये प्रॉब्लम है, आपको पता है उनको ये प्रॉब्लम है, तो उनको एक डेंटल कंसल्ट ज़रूर दिलवाएं। अगर इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी इंफॉर्मेशन या क्वेश्चन पूछना है तो हमारी वेबसाइट www.consultdentalbathinda.com पे जाके आप पूछ सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।